जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का टेक्निकल हट में। आज हम डिज़ाइन करने वाले हैं लेज़र बेस्ड सिक्योरिटी अलार्म। तो सबसे पहले तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो चलिए जल्दी से देखते हैं कि सबसे पहले किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट हमें होगी इस प्रोजेक्ट के लिए। लेट्स बिगिन। हमें एक ज़ीरो पीसीबी चाहिए, एक बिग बजर, एक 100 के रजिस्टर, one laser light, one 10 mm LED, one BC547 transistor, one LDR, एक 9 वोल्ट बैटरी और उसका कैप। तो फ्रेंड्स ये है इसका सर्किट डायग्राम। हम सर्किट डायग्राम के अकॉर्डिंग जो है कंपोनेंट्स कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम पीसीबी में ट्रांजिस्टर कनेक्ट करेंगे सर्किट के अकॉर्डिंग। अब हम इसमें LDR कनेक्ट करेंगे। LDR का टर्मिनल BC547 के इमीटर में और दूसरा टर्मिनल BC547 के बेस में कनेक्ट करेंगे हम। अब फ्रेंड्स हम LED के कैथोड को ट्रांजिस्टर के कलेक्टर के साथ और एनोड को रेजिस्टर के साथ बेस में कनेक्ट करेंगे ट्रांजिस्टर के। सबसे पहले जो LED का कैथोड है उसे हम कलेक्टर में कनेक्ट करेंगे। अब हम इसमें रेजिस्टर कनेक्ट करेंगे इसके एनोड के साथ। इसका एक टर्मिनल इसके एनोड में और दूसरा टर्मिनल जो है ट्रांजिस्टर के बेस में जाएगा। फ्रेंड से कनेक्ट हो चुका है, रजिस्टर कनेक्ट हो चुका है। अब हम इसमें जो है बिग बजर कनेक्ट करेंगे सर्किट के अकॉर्डिंग। इसका पॉजिटिव टर्मिनल रजिस्टर के साथ और नेगेटिव टर्मिनल जो है ट्रांजिस्टर के कलेक्टर में कनेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स हमारा सर्किट ऑलमोस्ट रेडी है। अब हम इसमें बैटरी कैप कनेक्ट करेंगे, 9 वोल्ट की बैटरी कैप। बैटरी का पॉजिटिव LED के एनोड में और नेगेटिव जो है ट्रांजिस्टर के इमीटर में कनेक्ट करेंगे हम लोग कुछ इस तरह से।
फ्रेंड्स हमारे सारे कनेक्शन फिनिश हो चुके हैं। अब टाइम है सर्किट को टेस्ट करने का। तो टेस्ट करने के लिए हम इसमें 9 वोल्ट की बैटरी कनेक्ट कर देंगे और ये है लेज़र लाइट। जैसे ही ये ब्रेक होता है, कनेक्शन ब्रेक होता है, लेज़र लाइट और एलडीआर के बीच का जो है एलईडी ग्लो करती है और बज़र बजने लग जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से प्रोजेक्ट हमने डिज़ाइन किया है। यहाँ वीडियो और साउंड ट्रैक थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है। तो फ्रेंड्स ये था काफ़ी सिंपल सा प्रोजेक्ट जो कि आप इजीली कुछ कंपोनेंट्स की हेल्प से डिज़ाइन कर सकते हो। थैंक यू सो मच।